आज हम एक ऐसे इंसान के बारे में बात करने वाले हैं जिसका कि लोग मजाक उड़ाते थे, जिसको कि लोग पागल बोलते थे, लेकिन उसने कभी भी लोगों की बातों पे ध्यान नहीं दिया और अपना काम रेगुलर करता गया। और आज उसने पूरे 17,000 से ज्यादा की फैमिली खड़ी कर दी है यूट्यूब पे, जिसके हजारों चाहने वाले हो गए हैं, जिसको कि लोग अपना इंस्पिरेशन मानते हैं। उस बंदे का नाम गाइस रोहित राज मोटिवेशन, आप लोग यूट्यूब पे जाके सर्च कर सकते हो। जो कि बंदा मोटिवेशनल वीडियो बनाता है और उसकी वीडियो पे मिलियंस में सब्सक्राइबर जीते हैं। वो भी कमेंट करता है, काफी बड़े बड़े यूट्यूबर कमेंट करते हैं, जैसे टेक्निकल योगी सर हो गए, उन्होंने भी उनकी वीडियो पे कमेंट किया था। और गाइस उनकी एक बार आप लोग आवाज सुन लो पहले। मेरी रूह से किसी ने क्या खूब कहा है, जिंदगी वही बदलता है जिसमें फैसले लेने की ताकत होती है, क्योंकि आपका पूरा वक्त आपके हालात से मिलाता है और आपका हालात आपके हुनर से मिलाता है। सुनिए आप लोगों ने, यार मैं सच बताऊं तो मैंने पूरे यूट्यूब पे आज तक ऐसी आवाज सुनी ही नहीं है, इतनी ज्यादा मोटिवेशनल आवाज। मुझे पता है बहुत ज्यादा बड़े बड़े यूट्यूबर हैं मोटिवेशनल वाले, लेकिन गाइस इनकी कुछ बात ही अलग है। पहले सर फेस कैम वाली वीडियो नहीं बनाते थे, पहले सर सिर्फ अपनी वॉइस की वीडियो बनाते थे और पीछे कोई भी बैकग्राउंड हो वैसे चलने देते थे। लेकिन इस टाइम पे सर अपनी फेस कैम वीडियो के साथ वीडियो बनाते हैं, जो कि गाइस देखने में काफी आप लोग अट्रैक्टिव और काफी ज्यादा शानदार लगता है। ऐसे मैं सच बताऊं तो यार मैं सर का बहुत बड़ा फैन हो गया जब से मैंने इनकी वीडियोस देखी है। सच बता रही है, ये वीडियो कैसे भी सर के पास पहुंचा देने। हर सर मैं आपको बहुत बड़ा फैन हूं, अगर वीडियो देख रहे हो तो प्लीज एक कमेंट जरूर से कर देना आप। और गाइस ये सर जितने वीडियोस में अच्छे दिखते हैं उससे भी काफी ज्यादा अच्छे गाइस ये रियल में है। मैं सच बताऊं आप लोगों को तो मैंने इनसे बहुत पहले बात भी की थी, सर काफी ज्यादा अच्छे हैं यार और सबकी हेल्प भी करते हैं। मैं आप लोग को यही सलाह दूंगा कि जाना आप लोग सर की वीडियोस देखना और मेरे को आना कमेंट सेक्शन में बताना कि आप लोगों को कैसी लगी उनकी वीडियो। बाकी गाइस यही थी वीडियो, और भी चाहते ऐसे में मोटिवेशनल वीडियोस एक आध दो लाता रहूं हफ्ते में, तो प्लीज मेरे को कमेंट में बताना, क्योंकि यार आप लोगों को भी मोटिवेट करना जरूरी है। और बाकी सर को सैल्यूट मेरी तरफ से, सर ऐसे आप वीडियो बनाते रहिए, काफी ज्यादा अच्छी लगती है मेरे को आपकी वीडियो। तो गाइस बस यहीं तक वीडियो रखता हूँ, चलो बाय, मिलते हैं कल किसी और नेक्स्ट वीडियो में।